गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज के दिन में हम लोग बनाएंगे होम सप्लाई सिस्टम। आपके साइंस इंजीनियरिंग में सबसे अच्छा प्रोजेक्ट 5 स्टार। तो आज हम लोग इसके टूल्स बताते हैं। तो गाइस, सबसे पहले हमारा यहाँ है फोम, फिर दूसरा है हमारा यहाँ बैटरी, और फिर तो गाइस ये है हमारा बैटरी, ये है हमारा डीसी मोटर, और यहाँ हमारे सर्किट एसेसरीज है, और फिर हमारे कनेक्टर्स, और फिर हमारे यहाँ है फैन और हमारा फैन बेस। अगर आपको फैन बेस नहीं चाहिए, ये ऑप्शनल है, तो आप इसको भी नहीं रख नहीं सकते हैं। ये हो गया। तो चलिए गाइस, बनाना स्टार्ट करते हैं। तो गाइस तो हमारे सबसे पहले ये फोम डालना है। हमको यहाँ बैटरी चाहिए, तो अब हमारे बैटरी हो गए हैं। हमको यहाँ से एक स्विच लेना होगा, और हमारा फैन बेस की भी ज़रूरत नहीं हो सकती है, तो हम यहाँ मोटर लेंगे। मोटर का ब्लैक वाला, इसमें ब्लैक को पॉजिटिव और रेड को टर्मिनल होता है। तो अब हम लोग को यहाँ से एक कनेक्टर चाहिए होंगे। तो हम लोग को गाइस ये इधर लगाना है, और हमारा यहाँ से पिन, इसको हम लोग इसको अंदर घुसाते हैं। अब हमको ये बैटरी का दोनों यहाँ घुसाना है, और फिर एक और ब्लैक कनेक्टर लेना है, और हम लोग उसको तो गाइस हमको यहाँ तीन ब्लैक वायर चाहिए होगा। एक तो हमारे स्विच से, दूसरा हमारे बैटरी, और तीसरा हमारे स्विच से कनेक्ट करने के लिए। तो गाइस अब हमको इसको यहाँ कनेक्ट करना है। हमने इसको कनेक्ट कर लिया है। अब हमको यहाँ से पीजी अलार्म का नेगेटिव ब्लैक वाला हमको इसको इसमें डालना है, ऐसे। हाँ, तो गाइस यहाँ तीन रेड वायर है, एक तो बैटरी का, एक हमारा मोटर का, और एक हमारा अलार्म का। तो हम इन तीनों को एक साथ कनेक्ट करेंगे। तो गाइस मैंने यहाँ आयरन वाला क्लिप डाला है, आप चाहे तो दूसरा वाला कनेक्टर्स भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैंने यहाँ पे फैन लगा दिया है, चाहे तो आप कोई और टाइप के फैन ट्राई कर सकते हैं। तो गाइस अब स्टार्ट करते हैं। अब देख सकते हैं गाइस, हवा में मार रहा है, और ये हमारा सबसे अच्छा वाला साइंस एग्जीबिशन के लिए भी प्रोजेक्ट है गाइस। तो गाइस इसकी मदद से मान लीजिए अगर आपका डोरबेल खराब हो गया हो, तो जो यहाँ पे मैंने पीजो अलार्म और बटन सेट किया है, इसकी मदद से आप अपना होममेड डोरबेल बना सकते हैं, जिससे आपका बजर अंदर और बटन जो है उसका बाहर रहेगा, जिससे हम लोग एक डोरबेल बना सकते हैं। गाइस अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आपको दूसरा एक और सर्किट चाहिए तो कमेंट्स में टाइप करके उसका नाम और हम पे भेज दीजिए। थैंक यू।